हाय। आज हमारे क्लाउड किचन का डे 6 है। 11 बजे रेस्टोरेंट मेरा स्टार्ट होने के बाद मैंने डो बना के ले लिया, क्योंकि डो 2 ही पिज़्ज़ा का था। डो बनाने के बाद मुझे तुरंत 3 पिज़्ज़ा के ऑर्डर आ गए, एक ऑनियन कैप्सिकम का। चीज़ की भी मेरे पास थोड़ी कमी है, आज ऑर्डर करना पड़ेगा। पिज़्ज़ा बनाने के बाद मैंने पिज़्ज़ा बना दिया, ओवन में रख दिया। रख देने के बाद डिलीवरी बॉय को शिपमेंट कर दी। आपको भी डेली क्लाउड किचन की वीडियो चाहिए तो फॉलो और लाइक करो।